सब्सक्राइब करें जीनियस पार्थो यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए नया वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। वेलकम फ्रेंड्स, तो आप सभी को फिर से एक बार स्वागत करते हैं हमारे और आपके इस यूट्यूब चैनल की तरफ से। दोस्तों, आज की इस वीडियो होने वाला है बहुत ही खास, क्योंकि आप लोगों के सामने मैं एक ऐसा वीडियो ला रहा हूँ जो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम दिखाएंगे 50 से भी ज़्यादा पेटीएम मॉल प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग। दोस्तों, आपको मॉल की अनबॉक्सिंग वीडियो बहुत सारी मिल जाएगा, मगर एक वीडियो में 50 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने में मुझे बहुत मेहनत और टाइम लगाना पड़ा। तो दोस्तों, वीडियो पर जाने से पहले आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दो। या लाइक करने में कंजूसी मत करो, शायद आप लोगों को नहीं पता आप लोगों का लाइक मेरे लिए कितने कीमती है और आप लोगों की सपोर्ट के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। तो चलो शुरू करते हैं।